हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? आई होप अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके लिए ले आई हूँ बहुत ही इम्यूनिटी बढ़ाने वाली रेसिपी लेके आई हूँ जो आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। तो चलिए बनाते हैं अब हम इस रेसिपी को। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 250 ग्राम घी। यहाँ पे मैंने अदरक, काली मिर्च, लौंग, दालचीनी का पाउडर बना लिया है। इन सारी चीज़ों को मैंने पीस लिया है। यहाँ पे मैंने लिया है 1 चम्मच अजवाइन, जिसको 1 घंटे पहले ही पानी में भिगो के रख दिया था मैंने। ढाई सौ ग्राम गुड़ लिया है, जिसको हम जैगरी भी बोलते हैं। यहाँ पे मैंने 250 ग्राम अदरक लिया है, जिसको छोटे टुकड़ों में साफ करके धो करके काट लिया है। इसके बाद हम एक मिक्सी का जार लेंगे। इसमें हम सारी चीज़ों को डाल देंगे। इन सारी चीज़ों का हमें एक स्मूथ पेस्ट बना लेना है। यहाँ पे मैंने अदरक को डाल दिया है। इसके बाद ये जो पाउडर बनाया है मैंने, इसको डाल देंगे। अजवाइन को छान करके डाल देंगे। थोड़ा सा पानी मैंने इसमें ऐड किया है, इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है। इसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। ये देखिए, इसको पीस लिया है मैंने। इस तरह का एक पेस्ट तैयार कर लेना है हमको। अब चलिए बनाने चलते हैं। यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख लिया है। कढ़ाई को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। उसके बाद मैंने इसमें घी डाल दिया है। घी को मेल्ट होने देंगे। उसके बाद हम ये पेस्ट इसमें डाल देंगे। इसको हम चलाते हुए 8 से 10 मिनट तक लो फ्लेम पे भुनेंगे, जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता है। ये देखिए, कलर थोड़ा सा चेंज हुआ है। तो अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। 1 चम्मच ड्राई फ्रूट डालेंगे, जिसको मैंने पीस लिया है। इन सारी चीज़ों को मिलाते हुए हमें अच्छे से इसे भून लेना है। यहाँ पे घी सेपरेट हो गया है। तो अब हम इसमें गुड़ डाल देंगे। गुड़ को अच्छी तरह से मेल्ट कर लेंगे। ये देखिए, हमारा च्यवनप्राश तैयार हो गया है। तो आप इस रेमेडी को ज़रूर बनाइए और अपने फैमिली में सबको खिलाइए। इससे हमारी इम्यूनिटी बढ़ी रहती है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करिए। थैंक यू। बाय बाय।